चलो यार। चल चलते हैं परसों। हैं गुड मॉर्निंग। आज क्या है? आज फाइनली काला भट्ट बनने वाला है। काला भट्ट, काला भट्ट। आज फाइनली काला भट्ट की दाल बनेगी। काला भट्ट गढ़वाली दाल बना रहे हैं आज। ये रहा गाइस हमारा काला भट्ट। गाइस हमारा काला भट्ट। ये गढ़वाली दाल है, गढ़वाली दाल। थोड़ी पतली सी लग रही है आज, क्या बात है? दिखाओ थोड़ा सा धनिया पत्ता। दिखाओ। अच्छा काला भट्ट, ये रहा। काला भट्ट दिखाओ। प्लेट में देखेंगे। काला भट्ट गाइस, काला भट्ट फट फट। काला भट्ट फट फट। हमारा क्या हो क्या रहा है वैसे? हमारा नाश्ता है, लंच है, क्या है? ये है हमारा ब्रंच। ब्रंच है, ब्रंच। ब्रंच है ये हमारा। ब्रेकफास्ट लंच एक साथ। ये हरी सब्जी, ये काला भट्ट, चटनी यहाँ पर। ये जी हरी चटनी। बताओ जरा। ये क्यारा छाबड़ा, ये क्यारा का पानी। ये क्यारा का पानी। चलो जी करते हैं। और ये खांसी। खांसी भी है। पानी डाला उसमें। आपका कहाँ है मम्मी? अभी दिखा दिया। ठीक है, मम्मी अभी नहीं खा रही। और गाइस वो खिलाएंगे हम क्या खिलाएंगे? वाई 2 चम्मच दवाई। कल फिर अच्छे से नींद नहीं आई थी ना? आई थी। फिर खांसी भी लेकिन आई थी। आपके एक्सप्रेशन कह रहे हो उसके बाद कुछ है और। आई थी लेकिन बेटा दवाई दी आपको। यहाँ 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 अगर मुझे पॉटी आ जाएगी तो पॉटी। आ जाओ। 2 चम्मच खिलाओ बस। तो 4 को खिलाता यार। तो चम्मच में ना कम आता है इसलिए 2 खिलाना पड़ता है। छोटा चम्मच है। छोटा चम्मच है ना। हाँ का। ऊपर टंग बाहर। बस काउंटिंग स्टार्ट करो। हाँ हाँ 3 हाँ 4 हाँ 5 हाँ 6 हाँ 7 हाँ 8 हाँ 9 हाँ 10। ठीक है। 1 more चम्मच। जो ज़्यादा भीतर चलेगी ना चम्मच भी। बस नहीं। बस हो गया। लड्डू बनाने ढक्कन लगा देना अच्छे से खुला होता। अगर ले जाइए ऊपर ऊपर अलग करो ऊपर। फैन को देखो, फैन को जल्दी खत्म कौन करो। कितने दवाई में की जम्स आ जाएंगे। ऊपर मुंह करो ना। काउंटिंग करो। 1 1 2 बस बंद। काउंटिंग सांस लो। हाँ 3 हाँ बस 4 राउंड मारो 6 यहाँ गोल घूमो। 7 हाँ 8 9 10। बल्ले हो गया। स्टॉबिक्स लेकर आओ। गाइस क्या करना पड़ता है तामझाम। जो बच्चे दवाई नहीं खाते उनके लिए ये। चलो करो। दूसरा वाला खाए बेड पे। नहीं ये पैक है। हाँ ठीक है ये वही है। ठीक है करो। सॉक्स बदल रही। जोर की आवाज नहीं आ रही। यार आप सॉक्स बदल रही। आओ। ये देखिए पिटवा भी नहीं। हाँ आप क्या करोगे इसका? नहीं भी वो इसका तो लग सकता है ना। जैसे इधर क्या बना दिया। सोच तो रही मैं इसको कुछ नया स्टाइल का बन जाएगा। यही है ना वो गोल्डन साड़ी कब पहनी थी? उसको आकर जो जला के गाइस हम मम्मी की साड़ियाँ उठा के ले जा रहे हैं। गाइस हम साड़ी उठा के ले जा रहे हैं मम्मी की। नहीं नो इस क्या लाल साड़ियाँ रखी है आपने? ये गर्मियों में इसका कुछ बनवाऊंगी मैं। इसका भी कुछ बनवाऊंगी। ये तो मेरी वायरल साड़ी है। ये गाइस मेरी कम से कम 15 साल 20 साल पुरानी साड़ी है ना? ऑफिस की थी। ये मेरी करवा चौथ की साड़ी है। ठीक है, इसको भी कीर्तन वीर्तन में पहन सकते हैं। आप कीर्तन में पहन के आ जाना, है ना? परसों हवन में। बस ले जाने बना रही। इसका रहने दो। साड़ी की तुमने माँ बहने कर दी। ये ले जा रही। ये लहरिया वाली साड़ी उठा के ले जाऊंगी मैं गर्मियों में। अभी फिलहाल ये गोल्डन वाली ले जाते हैं क्योंकि इसके लिए हमारे माइंड में कुछ है। इसके लिए हाँ ये साड़ी मेरी है। ये मैंने पहनी थी कभी अभी शुरू नहीं हुई पहने हुए। रख दो।
मुझे ऐसा तो लग रहा है मैंने ये पहनी है मम्मी, कब पहने तूने? मेरा भी ऐसे लाल बॉर्डर वाली। कभी नहीं पहना, होगी घर पर कोई और। चलो चलते हैं, पैकिंग होगी हमारी। कल के बचे हुए माल ले जा रहे हैं हम पैक करके। कुछ भी नहीं बचा हुआ कहाँ है? 4 चिप्स के टुकड़े डाले कि नहीं डाले? यही ये ब्लू भी नहीं है। गाइस बाय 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 बाय। सारे मेरा बाय थोड़ा बताओ। बाय। नानी को बाय कर दिया। बालकनी से देखो। चलो मेरी माँ बाय कर दो। आ जाओ, हाँ उधर ही आ रहा है, चलो। ये ना बहुत चिपड़ी चिपड़ी मैले कपड़े सारे मेरे लिए ना, है ना? मेरे लिए एक तरीके से देखा जाए तो बेसिकली आप ही के लिए है। चलो पकड़ो इसको, फोन को पकड़ो, ऐसे पकड़ो। Guys, let's do the unboxing of something from Organic Tattva. कह रहा है ये मंगवाना था, तो मैंने मंगवाया है। ये है आपका अमरंथ का आटा। नेक्स्ट हाँ, नेक्स्ट है आपका रागी का आटा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका बाजरे का आटा, और फिर वन थिंग, ओह इतने सारे आए हैं, फिर तो ये अच्छी डील थी। ये है आपका जवार का आटा, और ये है आपका मक्के का आटा। ये इतने सारे आटे की रोटी खा लोगे आप? इधर देखो, मैं बना के खाऊंगी ना। हाँ आप खुद बना के खा लेना। हमने मंगाया विकास खन्ना का ऑर्गेनिक तत्व से, ये सारे आटे मंगवाए, और ये मंगवाए एक। क्या आपने गंदे हाथ लगा दिए बेटा, मुझे गिफ्ट करना था। क्यारा ने गंदा कर दिया। गाइस ये मैं उसके लिए मंगवाया है, यूवी के लिए। यूवी कौन है? चुन्नू भैया, ये चुन्नू भैया के लिए, क्योंकि उसका 13th बर्थडे आ रहा है। अरे वो तो ब्लॉग में देख ही लेगा फिर, ब्लॉग में, ठीक है। मुझे तो अच्छा डांस करना आता है। बैड हैबिट्स आर मेंट टू बी चेंज्ड। अच्छा लग रहा है। फोकस ऑन योर सेल्फ। बुक तो बढ़िया लग रही है। बी योर सेल्फ, यंग इनोवेटर्स, ठीक है। चलो पड़ेगा यूवी। गंदा कर दिया क्यारा ने जगह जगह से, ये देखो जरा। गाइस हमने ब्रंच कर लिया था, अब ये पता नहीं क्या हो रहा है ये क्यारा, ये ऋषभ का खाना है और क्यारा भी खाएगी थोड़ा। एक और शेल्फ लगा दिया गाइस। कल मैंने आपको वीडियो में बताया था कि ये टूटा हुआ था, इसको लगाएंगे वो भैया, मैं चली गई थी तो ये लगा दिया, एंड एक और शेल्फ ऐड कर दिया। चलो अब इसको क्लीन करते हैं, क्योंकि वो ड्रिल करते हैं ना तो यहाँ पर ये मिट्टी हो जाती है, ईंट की पाउडर जो होता है, तो इसको क्लीन करते हैं। ये सारे पर्स वापस से रखते हैं। गाइस चल रहा है काम, इसमें तो 2-3 दिन लग जाएंगे। ये देखो, ये मैंने थोड़े बहुत शो पीस लग दिए इधर। ये ऊपर बड़े वाले बैग, मुझे लग रहा है एक और हुक्का रखना चाहिए साइड में। देन सिल्वर, देन रेड एंड गोल्डन, और ये क्यारा के पर्स। चलो रखते हैं धीरे धीरे। इतने महंगे पर्स ले लो, फिर ये देखो ये नग निकल गए सारे, इसका भी निकल गया। ये इतना महंगा पर्स, इसमें मैंने नोटों की गड्डियाँ लेकर घूम रही थी, बट नग निकल गया, इतना महंगा लिया था।
हेलो गाइस आज का वीडियो यहीं एंड करते हैं क्योंकि हम बिस्तर में ही घुसे हुए हैं तब से और हमारी तबीयत ख़राब है, खांसी हो रही है सबको। क्यारा ने करके भी दिखा दी। मेरा भी गला ख़राब है और दूसरे वाली मैम को भी खांसी आ रही है, सबको खांसी आ रही है ना। चलो इस व्लॉग को यहीं एंड करते हैं। गुड नाइट, गुड बाय, कल मिलते हैं।